नमस्कार दोस्तों, कैसे हैं आप लोग। आशा करता हूं कि आप लोग ठीक ही होंगे। क्या आपको पता है कि हमें डकार क्यों आता है? आज हम सब इसी विषय पर चर्चा करेंगे। हम लोग जब खाना खाते हैं या सांस लेते हैं तब हम लोगों के डाइजेस्टिव सिस्टम में गैस जमा होने लगती है और हम इस गैस को डकार के रूप में बाहर लाते हैं ताकि हम इस गैस से छुटकारा पा सकें, क्योंकि यह अत्यधिक गैस होती है जो हमारे अंदर ज़रूरत नहीं होती है। क्या आपने कभी कोई कोल्ड ड्रिंक्स पिया है, जैसे कोको कोला, पेप्सी, स्प्राइट इत्यादि? हाँ, पिया तो ज़रूर होगा। क्या आप कभी ध्यान दिए हैं कि इन सब को पीने के बाद हमें डकार क्यों आता है? क्योंकि ये सब कार्बोनेटेड वाटर है जिसमें कार्बन डाइऑक्साइड पहले से ही मौजूद है। जब हम लोग इसे पीते हैं तो हमारे अंदर कार्बन डाइऑक्साइड जमा होने लगती है और जब कार्बन डाइऑक्साइड अधिक हो जाती है तब ये लोग डकार के रूप में बाहर आने लगते हैं ताकि हमारे पेट के अंदर के सारे गैस बाहर निकल जाए। आशा करता हूँ कि आपको यह वीडियो अच्छा लगा होगा। आप मेरे चैनल में नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करना और वीडियो को लाइक करना और वीडियो को शेयर करना मत भूलिएगा ताकि ज़्यादा से ज़्यादा लोग इसे देख सकें। धन्यवाद।